जब भी छींकें आना स्टार्ट होती हैं तो सभी बोलते हैं, अरे भाई बस भी करो। लेकिन आपको पता है असल में ऐसा होता क्यों है? इस वीडियो में आपको आखिर में एक टिप भी बताई जाएगी। लेकिन पहले चलते हैं वीडियो की तरफ। जब आपके नाक में डस्ट, पोलन या जर्म्स घुस जाते हैं तो आपकी बॉडी एक धमाका करती है और वो है छींक। ये एक नेचुरल क्लीनिंग सिस्टम है जो कि अंदर के जर्म्स को 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से बाहर निकालता है। लेकिन अगर छींकें ना रुक रही हों तो घरेलू नुस्खे आजमाएं, जैसे कि स्टीम लें, इससे नाक क्लियर होती है। तुलसी या पुदीने की चाय से एलर्जी कम होती है और हनी विद वार्म वाटर, इससे सूदिंग इफेक्ट मिलता है। तो टिप ये है कि अगर आपको छींकें बहुत ज्यादा आ रही हो तो अगर आपके घर में पुदीना लगा हुआ है तो उसके पत्ते तोड़ के थोड़े से सूंघ लेने से आपकी छींकें जो होती हैं वो रुक जाती हैं। ऐसी ही जबरदस्त वीडियोस के लिए A2M चैनल को सब्सक्राइब करें।